क्या बात है जी। क्या हाल है जी टीना जी, बहुत कैसे बढ़िया। हो? कहाँ पर हो आजकल आप लोग? आजकल हमें मणिकरण में राम मंदिर कॉटेज की टॉप फ्लोर पर। टॉप फ्लोर का मतलब है स्वर्ग के बहुत नजदीक। हाँ, स्वर्ग भी इससे अच्छा नहीं हो सकता। तो फिर क्या फ्यूचर प्लानिंग क्या है? स्वर्ग में रहने की ये है प्लानिंग कि है? बस भगवान जी कृपा करें और एक कमरा यहाँ दिलवा दें। अच्छा, बस उस कमरे में थोड़ी सी जगह मेरे को भी मिलेगी सब ना? प्यार करने वालों को मिलेगी, जिसका जो हमारे दिल में रहता है वो हमारे कमरे में भी रहेगा। जो लोग दिल में रहते हैं उनको घर में रखने की जरूरत नहीं होती। सही। ओके जी। जय श्री बहुत राधे।